आज हम बात करेंगे ड्राई हैकिंग कफ के बारे में। यानी अगर आपको सूखी खांसी है तो 1 पॉइंट ट्रीटमेंट में इसका बहुत ही आसान सा तरीका है। 1 पॉइंट ट्रीटमेंट में ड्राई हैकिंग कफ के लिए आपको बियोल मैग्नेट लेना है जिसके 2 साइड है, येलो और वाइट, और आपके हाथ के फ्रंट साइड के CV16 पॉइंट पे मैग्नेट का येलो साइड सर्जिकल टेप से स्टिक करना है और वाइट साइड आपकी तरफ रहेगा। सर्जिकल टेप आपको पास के मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। बियोल मैग्नेट और चार्ट ऑर्डर करने के लिए हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स देखिए। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए लॉग ऑन कीजिए www.lionsactiontv.com। हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।